प्रबल काश हेउछि कि काशी काशी थकी जाउछन्ति कि केमिति काशरु पाइबे मुक्ति एबे जाहाकू देख से खू खू हेउथिबे अर्थात काशुथिबे। ए समस्या केवल मोर नुहे आम समस्तंकर घरे घरे एबे ज्वर थंडा ता सांगकू जेउ काश ओफ भारी कष्ट। से काश एमिति जे सहजे न छाड़ती 15 दिनरू मासे पर्यंत भी लागी रहुछि। तेणु यही समस्यार समाधान समस्ते खोजुछंती आ से समाधान बाट देखाइछंती आम डाक्तर आम शो आरोग्य द वे टू हेल्थ एंड वेलनेस रे। देखो यह वर्तमान जो सीजन चेंज में जो ऋतु परिवर्तन गोटे प्रमुख लक्षण आपड़ कहीपारती आम जो आपड़ देखो बहुत दिन धरी शीत रोचे शीतर टेम्परेचर वेरिएशन बहुत बेसी होची दिन बेला टेम्परेचर मात्रा जी राति टेम्परेचर मात्रा कमी जाऊँगी एवं धुआं धूलिकण परसेंटेज अधिक रोचे। आप यहाँ भी देखिथे जे बर्तमान भुवनेश्वर भली जिते सिटी अच्छी से गुड़िकर AQI एयर क्वालिटी इंडेक्स बहुत अधिक रोचे 200 उपर रोचे बेले बेलेटा किछिटा सहर 300 उपर रोचे। दिल्ली कथा देखिए दिल्ली में 400 रू 500 उपर रोचे जोटा कि आमर स्वास्थ्य पक्षे क्षतिकारक एगुड़िका गोटे आमर खास कि श्वासजनित समस्या गुड़िक कारण हो पाए। ता सहित शीत दिने भूताणु जनित संक्रमण बहुत अधिक होता है जमीक आप रेस्पिरेटरी सिंसिटियल भाइरस कथा कहले आप देखिए इन्फ्लुएंजार बहुत भेराइटी यही समय हुए राइनो भाइरस हुए और अनेक भूताणु जोड़ा रेस्पिरेटरी ट्रैक को अफेक्ट करे सेगुड़िक बर्तमान अफेक्ट करे ता जनित आप समस्या रू आपंकर खास होता है। ता सहित देखा जमी कोविड देखा जाता आम पोस्ट कोविड सिंड्रोम ताकू कहू कोविड छाड़ीगला बहुत दिन धरी खास कफ रोला ठीक से हीपरी एवं जहाँ भी वायरल इन्फेक्शन होची भूताणु जनित इन्फेक्शन होची तो बहुत दिन पर्यंत से खास रोचे जोड़ा कि मुख्यतः राति होची। अन्य किछिटा पाथोफिजियोलॉजी अच्छी जार कारण अच्छी जमीक जहाँ कफ भेराइटी ऑफ आजमा माने को माने आम राति जितेबाला टेम्परेचर ड्रप करें आपंकर इन्फेक्शन छाड़ीगला लंग्सर श्वास नली गुड़िक छोट नली गुड़िक स्पाजम होकर राति खास हुए जोटा कि मुख्यतः राति हुए बेले बेले आप धईसई होती आपंकर आजमार जमी धईसई होती एते हुए ना एपर केवल खास हुए कि आम बेले बेले कहूँ स्मॉल एयरवे डिजीज माने जो छोट श्वास नली गुड़िक अच्छी सेगुड़िक जितेबाला स्पाजम हुए माने टाइट हो जाए राति टेम्परेचर वेरिएशन सेतबेले यही खास गुड़िक होता है। तेणु युड़िक मुख्य कारण जदि अन्य एक मुख्य कारण उपर आप आलोकपात करने चाहते पोस्टर नाजल ड्रिप जेहेतु एबे टेम्परेचर वेरिएशन आछि धुआं धूलिकणा बेसी होची इन्फेक्शन होची तेणु आमको बहुत बेसी एलर्जी होची जो एलर्जिक एनवायरनमेंट जोठे धुआं धूलिकणा अधिका थिबो कि आपनकर कोनोसी एलर्जी कंपोनेंट थिबो ताले आपनको बहुत समय धरी आपनकर नाजल सिक्रीशन हबो आपन राति सोइला परे पोस्टर नाजल जो सिक्रीशन हबो सेरा जतबेले तंटी को आसे तंटी रे इरिटेशन है कि खास हो पारे कि सही कफ गुड़िक आप बाहर की सकाळु सकाळु अर्ली मॉर्निंग रे आपको कफ हबार कि खास हबार संभावना एगुड़िक मुख्य कारण जो बर्तमान देखाई आपंकर इन्फेक्शन खास होची इन्फेक्शन परवर्ती समय खास होची स्पेशली ये जो आमर एनवायरमेंटल चेंजेस जो टेम्परेचर वेरिएशन जो धुआं धूलिकणा ये सब तार कारण हो पारे। देखो मुझे आगु भी कही शीत दिने इन्फ्लुएंजा इन्फेक्शन बहुत बेसी हुए से यूरोपियन कंट्री कहतु आम कंट्री शीत दिन पूर्व इन्फ्लुएंजा इन्फेक्शन रोकने आम वैक्सीन देवाई को प्रवर्ताई था शीत दिने एवं इंडिया रे देखा जाउछे वर्षा दिन पर दुईटा पिक रे इन्फ्लुएंजा इन्फेक्शन बहुत हुए। आप यहाँ भी जानते इन्फ्लुएंजार एंटीजेनिक ड्रिप एवं सिप्ट प्रति वर्ष तार रूप परिवर्तन करके समय तार इन्फेक्शन गुड़िक बहुत अधिका होता है जो लोक मानू तंटी दरद खास ज्वर देह हाथ दरद होगी लक्षण गुड़िक रहे 3-4 दिन लक्षण गुड़िक रहे परवर्ती पर्यायर तंटी दरद ही खास बहुत दिन पर्यंत रहे। एतद्व्यतीत आम कोविड रे देखीचे जिते टेम्परेचर बहुत ड्रप करथिला अन्यान्य भूताणु जनित समस्या आम देखीचे ये लक्षण गुड़िका बेसी देखा जाए स्पेशली शीत दिने जिते टेम्परेचर मात्रा कमी जाए आमर स्मोक तैयारी हुए माने आम जो धुआं धूलिकणा रोचे कि आम जो पल्यूशन जो बेसी होची कि गाड़ी जो बेसी अच्छी से धुआं धूलिकणा गुड़िक
आम तल स्तर रहा द्वारा एवं आम बहुत समय घरे रहा द्वारा आमर इम्यूनिटी कम थी द्वारा आप जानी कोविड पर ये लक्षण गुड़िक बहुत अधिका देखा जो मान रेस्पिरेटरी इम्यूनिटी कम थी कोविड रे बहुत दिन धरी से आफेक्टेड होती आगु आजमा सीओपीडी भाया रोग अच्छी से लक्षण गुड़िक बेसी हबार संभावना अच्छी शीत दिने बेसी हुए शीत दिन टेम्परेचर जिते बहुत कम ही जाए आप देखूँ ओडिशा रे बहुत जगह टेम्परेचर बहुत कम रोचे तेणु शीतर जिते टेम्परेचर कम रोचे से जो मैंने आजमा रोगी थे श्वास रोगी थे जो मान हार्टर कि इम्यूनिटी कम अच्छी से राति में बेसी खास हबार संभावना थाए जोटा कि आप श्वास होता है सीओपीडी होता है कि स्मॉल एयरवे डिजीज हो पाए तेणु शीत दिने यही लक्षण गुड़िक बेसी देखा जाए इन्फेक्शन देखा जाए तेणु युड़िक बेसी आग्रेवेट हो बहुत लोक यही समय खास होता है एमती भी देखा जाए जो मान श्वास रोगी अच्छा कि आजमा रोगी अच्छा सीओपीडी रोगी अच्छी बहुत खास हवा द्वारा धईस हवा द्वारा से हस्पिटाल कराई देखो सबू खास टीबी नुहे आगु कहुला जदि 2 ରୁ 3 सप्ताह आप देहरे खास रोचे आप टीबी परीक्षा करें यहाँ निश्चय पक्षे सत कि बर्तमान परिस्थिति आम कहूँ जदि ज्वर सहित खास रोचे मोस्टली इवनिंग राइज टेम्परेचर संध्या बेला बेसी ज्वर रोचे वेट लॉस होची खास कफरे रक्त पड़ुची आपको भोक होनी ए सब लक्षण सहित खास रोचे ताले टीबी होता है डाक्तर आपन परामर्श नियंतु ता सहित खास जदि गोटे सप्ताह अधिका रोचे आप सिम्पटोमेटिक होती धईस रोचे ताले डाक्तर परामर्श नियंतु टेस्ट करे नेबा दरकार अच्छी अन्य कारण जमी मुझे इन्फेक्शन होता है पोस्ट नाजल ड्रिप होता है एवं रेस्पिरेटरी डिजीज होता है ताकू आम एक्सक्लूड करदेवा कथा काश हेले एबे भल हेबार ना भी नेउनी तेणु मेडिसिन चालू रखिबा सह आमे घरोई उपचार उपरे बेसी फोकस करूछे किंतु प्रकृत रे कोन घरोई उपचार काशरू उपशम कराए ए विषय रे डाक्तर हमकु भल भाबे बुझाई छंती। देखो आम आगु भी कहीचे जे आमर इम्यूनिटी उपरे खासटे डिपेंड करे स्पेशली दुईटी जिनसर इम्यूनिटी अच्छी गोटे हूँ थ्रोट्र इम्यूनिटी 2 नंबर जिनस हूँ लंग्सर इम्यूनिटी ता सहित जनरल इम्यूनिटी जो मानकर रोग प्रतिरोधक शक्ति कम अच्छी स्पेशली वृद्ध वयस्क व्यक्ति छोट छुआ गर्भवती महिला जो माने विविध रोग रे पीड़ित अच्छा स्टीरॉयड नौकरी से इम्यूनिटी कम थी हेतु से इन्फेक्शन बेसी हुए से बेसी एगुड़िक हुए आउ ता व्यतीत छोट छुआ मानकर बेसी इन्फेक्शन हबार संभावना थाए तेणु आम जदि इम्यूनिटी बढ़ाई कौन भी प्रचेषा करवा जमी आप कहते घरोई चिकित्सा थ्रोट्र इम्यूनिटी बढ़ाई आप उषुम पानी कुड़ी करूँ कि घरोई चिकित्सा जी अच्छी थ्रोट्र केयर नापी से गुड़ाक सब करूँ युड़िक निश्चय पक्षे फलप्रद आमर जनरल इम्यूनिटी बढ़ाई आप जे सब घरोई चिकित्सा अच्छी सहित जो खाद्य प्रणाली अच्छी सुषम खाद्य अधिका प्रोटीन युक्त खाद्य खाइबे किछिटा परिमाण एक्सरसाइज करवा अधिका कैलोरी युक्त खाद्य खाइबा नहीं आपको कही रखुच्छी शीत दिने जदि आप घर भर रोचंती जेहेतु आम एक्सपोजर बेसी रोने आप विटामिन डी डेफिशिएंसी हुए तेणु आमर इम्यूनिटी कमी जाए तेणु एम बेसी रोग व्याधि हबार संभावना थाए खास एवं रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन से इनक्लूडेड अच्छी तेणु यही समय आप नियमित व्यवस्था किछिटा एक्सरसाइज करूँ बाहर खरारे किंबा किछि समय बुलवा दरकार अच्छी व्यायाम करवा दरकार अच्छी योगा करवा दरकार अच्छी और सुषम खाद्य खातु अत्यधिक तेल मसला युक्त खाद्य खाइले एक तो हजम हबार प्रक्रिया बाधा पहुँचो तापर रिफ्लक्स डिजीज है कि खास हबार संभावना थाए जोटा कि बहुत दिन धरी गैस्ट्रिक रिफ्लक्स भी आपंकर खास होता है तेणु घरोई चिकित्सा सुषम खाद्य एवं सामान्यतम एक्सरसाइज व्यतीत जिते सब आमर प्राचीन परंपरा अच्छी एगुड़िक निश्चय आमर इम्यूनिटी बढ़ावा को हेल्प करिवो एवं ए खास से गुड़िक उपयोगी हो पार। शीत दिने काश एबे तो खूब साधारण किंतु मने पड़ी गले ही भारी डर लगे तेणु एथिरु मुक्ति पाइबाकू समस्ते चाहती यार सॉल्यूशन देइछंती डाक्टर। देखो आम देखीचे कोविड समय पोस्ट इन्फेक्टिव जो कफ जोटा कि लंग कोविड आपन कहि पारंती कि पोस्ट इन्फेक्टिव स्मॉल एयरवे डिजीज कहि पारंती कि कफ भेराइटी ऑफ आजा एगुड़ी बहुत दिन पर्यंत रहे लोक मैंने कौन करती ओवर द काउंटर एंटीबायोटिक बहुत खाई दिंती बहुत समय कफ सिरप बहुत दिन धरी खाती जोटा कि प्रযোज्य नुहे बेले बेले से इनहेलर देवाक पड़ पाए तेणु सबुठ बड़ जिनस हूँ आम
कारण जानिबा दरकार अछि को कारण होची जेंति आपन जदी एलर्जी पई हेइथिबो ताले एंटी एलर्जी खाइबा दरकार अछि जदी स्पाजम होची किमा एजमा होची किमा कफ वैरायटी ऑफ एजमा होची किमा आगुरु आपनकर एजमा और सीओपीडी अछि ताले आपन इनहेलर होची तार चिकित्सा ब्रोंकोडायलेटर टैबलेट समन को दिया जाय बेले बेले समन को किछि दिन पई समन को स्टेरॉइड मध्य दिया जाय तन डाक्टर को परामर्श अनुसार सब चिकित्सा करबा दरकार अछि आ बेसी दिन जदि आपनकर रहुची अन्यान्य इन्फेक्शन जोतरे रहुची आपण आगु भी डिस्कशन करछे टीबी हे पारे किमा ब्रोंकाइटिस हे पारे किमा अन्यान्य हार्ट जनित समस्या किछि गुडे मेडिसिन पई मध्य हुए ए सब जिंस पई काळे होची ताको मध्य हम चेकअप करिनवा दरकार अछि जो मान को श्वास अच्छी कि जो मान सीओपीडी अच्छी से निश्चय डाक्तर को परामर्श नवा दरकार अच्छी कारण इनहेलर मात्रा बढ़ी पारे इनहेलर डोजिंग चेंज हो पारे ये समय जदि बहुत समय दिन खास रोचे सबुठ बड़ जिनस आमको प्रिकसन उपरे ध्यान देवा पड़ो घरे केंदी धुआं धूली कणा कम हम आमर जलवायु आमर जो कबाट खोली रखा दरकार अच्छे जोटे जो आमर वायु यातायात ठीक रहिबो घर एवं घर बाहर परिवेश ठीक रखा दरकार अच्छी जोटा कि बेसी आमर धूली कणा बेसी रही घरे जदि कॉकरोच अच्छी कि कौन धूली रोचे ताकू सफा करूँ जो मानकर एलर्जी अच्छी से माने टिके जो जिनस गुड़िक घोड़े होती जो जिन पिंधुंट शीत प्रस्थ पिंधुंट ताऊपर ध्यान दिंतु कारण एगुड़िक एलर्जी होगी खास छींक हवा संभावना बहुत अच्छी पोस्टनाजल ड्रिप हो पाए तेणु जो मैंने कंबल घोड़े होती कटन कपड़ा कभर करके घोड़े हूँ बेसी मुंड धुंतु ना सांगे सांगे ताकू पोछी सफा करवा दरकार अच्छी जो मानकर स्पेशली क्रोनिक साइनोसाइटिस अच्छी मुंड धोइबा द्वारा थंडार एक्सपोजर हवा द्वारा से बेसी हो पारे राति जो मानक बेसी खास होची कान गला को टिके कभर कर रखा दरकार अच्छी नियमित व्यवहार आपन जो मान को खास रोची से माने उषुम पानी लुण पकई कुली करबा दरकार अछि एवं जे कोनसी घरोई चिकित्सा जोतरे आपनकर इम्यूनिटी बढ़िबो किमा आपनकर लंग्स पई इम्प्रूवमेंट हबो जेंति कि योगा कहंतु अनुलोम विलोम कहंतु किमा रेस्पिरेटरी एक्सरसाइज कहंतु जोरा को हमें स्पाइरोमेट्री कहू ताकू जदि कले लंग्स फंक्शन मध्य बढ़ी पारे एवं सर्वोपरि सुषम खाद्य खाइबे किछिटा एक्सरसाइज करिवे ठीक समय शोइबे एवं आमर पार्श्विक जदि परिवेश को आम ठीक रखा ताले ये जो एनवायरमेंटल चेंजेस आमर जो पोल्यूशन होची जो जलवायु जो चेंज होची ताकू चेक कर पारबा या जनित तो एक खास समस्या को मध्य आम कमे पारबा आम देखीचे लोक मैंने ओवर द काउंटर एंटीबायोटिक खाऊँ जोटा कि बहुत निहाती दरकार नहीं मु आगु भी कही वर्तमान समय भूताणु जनित इन्फेक्शन इन्फ्लुएंजा कहतु रेस्पिरेटरी सिंसियल भाइरस कहतु कि कोविड विभिन्न समय आम देखीचे भाइराल इन्फेक्शन लगे यही खास बहुत दिन धरे जो एंटीबायोटिक कौन रोल ना एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होची तेणु जदि खास बहुत दिन धरी रोचे आप डाक्तर को परामर्श अनुसार चिकित्सा करूँ कफ सिरप अपव्यवहार आम देखीचे तेणु ताऊपर सरकार रोक लगे तेणु जदि आप घरोई चिकित्सा कर बहुत दिन धरी खास रोचे खास किछिटा वार्निंग साइन आप निश्वास नबार असुविधा होची चेस्ट पेन होची खास कपरे रक्त पड़ुची किंबा ज्वर गोटे सप्ताह पाखापाखि कि अधिका रोचे डाक्तर को निश्चय परामर्श नियंतु बेले बेले कफ परीक्षा करिया पड़े इन्फेक्शन कौन अच्छी जानापी एक्सरे करिया पड़े एवं अन्यान्य टेस्ट करने द्वारा आम जानीपारू इन्फेक्शन होती कि किसी लंग्स रो इन्फ्लामेटरी मेथड पई होची तेणु ये सबू डाक्तर को परामर्श अनुसार चिकित्सा करवा दरकार अछि ओवर द काउंटर एंटीबायोटिक उपरे रोक लागिबा निहाती जरूरी अछि एई समय कारण आम जदि एंटीबायोटिक बहुल व्यवहार करछा देखिछे जे इंडिया रे सबुठु बेसी एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हुए कारण आम बहुत बेसी एंटीबायोटिक खाऊ एवं एंटीबायोटिक कोर्स कहीं कभर करते नहीं जी भी बाहर औषध दुकान किणी मागी आनी खाऊँ गोटे दी दिन एंटीबायोटिक खाऊँ जहाद्वारा परवर्ती पर्यायर से एंटीबायोटिक जो दरकार अच्छी से काम आसनी तेणु या प्रति समस्ते सतर्क रहा दरकार अच्छी डाक्तर परामर्श अनुसार आप एंटीबायोटिक खातु जदि दरकार अच्छी ना घरोई चिकित्सा पर जदि आप खास बहुत दिन धरी रोचे परामर्श अनुसार चिकित्सा करने को अनुरोध काश हेले से जो जंत्रणा जी भोगी सी ही जानी तार कष्ट एथिरू केमिति मुक्ति पाइबा डाक्तर बुझाई देइछंती जेमिति कि डाक्तर कहिले मेडिसिन सह सतर्क और सचेतनता निहाती जरूरी ताहले जाई काश भली कष्टरू आमे मुक्ति पाई परिबा। मु संगीता एठी रहुछि पुणी देखा हेबो आउ एक नुआ टॉपिक सह नेक्स्ट एपिसोड रे।